हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में कफ सिरप के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि मार्केट में अवेलेबल पाया जाता है एंड कॉमनली यूज़ होता है। एंड उसका नेम क्या है, कंटेंट क्या है, यूजेस क्या है एंड उसका साइड इफ़ेक्ट क्या है, इन सभी के बारे में डिस्कस करेंगे। सो वीडियो एंड तक बना रहना एंड जो चैनल पे नया है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि जब हम वीडियो डालें आपके पास उसका नोटिफिकेशन चले जाएगा। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट्स गो। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले टेनकाफ DM सिरप के बारे में डिस्कस करेंगे। इसका नेम क्या है, कंटेंट क्या है, यूजेस क्या है एंड इसका साइड इफेक्ट क्या है। नेम टेनकाफ DM इसका नेम है। कंटेंट डाइफेन हाइड्रामाइन, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट एंड मेंथोल सिरप, इन सभी को मिलकर इसको कंटेन किया जाता है। नेक्स्ट इसका यूजेस के बारे में डिस्कस करेंगे, कहाँ यूज़ होता है। इट यूज्ड इन द ट्रीटमेंट ऑफ कफ, कफ के लिए इसको यूज़ किया जाता है। बहुत अच्छा कफ सिरप है। नेक्स्ट इसका साइड इफेक्ट के बारे में डिस्कस करेंगे। साइड इफेक्ट डिजीनेस हो सकते, वोमिटिंग वगैरह हो सकती है, हेडेक भी हो सकती है, डायरिया भी आ सकते, फैटिग भी हो सकते, कमजोरी फील भी हो सकती। डू नॉट यूज दिस सिरप विदाउट कंसल्टिंग द डॉक्टर्स। ये सिरप यूज़ करने के लिए डॉक्टर का परामर्श लेना चाहिए। नेक्स्ट डिस्कस करेंगे टेनकाफ सिरप के बारे में। इसका नेम क्या है, कंटेंट क्या है, यूजेस क्या है एंड इसका साइड इफेक्ट क्या है। नेम टेनकाफ सिरप इसका नेम है। कंटेंट डेक्स्ट्रोमिथार्फाम HBr, क्लोरोफेनेरामाइन मैलाटेट एंड फिनाइलप्राइन हाइड्रोक्लोरिक एसिड, इन सभी को मिलकर इसको कंटेन किया जाता है। नेक्स्ट इसका यूजेस के बारे में डिस्कस करेंगे, इसको कहाँ यूज़ होता है। इट यूज्ड इन द ट्रीटमेंट ऑफ ड्राई कफ, किसी का ड्राई कफ हो गया, कफ जम गया ड्राई, तो उनको लिए इसको यूज़ किया जाता है। साइड इफेक्ट हेडेक वगैरह हो सकते, वोमिटिंग भी आ सकते, डायरिया भी हो सकते, हार्ट में जल रहे ऐसा भी हो सकते एंड वीकनेस, कमजोरी भी फील हो सकती, ज़्यादा कमजोरी फील ऐसा भी हो सकता। डू नॉट यूज दिस सिरप विदाउट कंसल्टिंग योर डॉक्टर्स। इस सिरप इस्तेमाल करने के लिए डॉक्टर को परामर्श लेना चाहिए, अपना यूज़ मत करना। नेक्स्ट डिस्कस करेंगे टेनकाफ ये सिरप के बारे में। इसका नेम क्या है, कंटेंट क्या है, यूजेस क्या है एंड इसका साइड इफेक्ट क्या है। नेम टेनकाफ ये सिरप इसका नेम है। कंटेंट एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोरिक एसिड, टर्बुटेलाइन सल्फेट, गुआफियासिन एंड मेंथोल, इन सभी को कंटेन करके इसको यूज़ किया जाता है। यूजेस इट यूज्ड इन द ट्रीटमेंट ऑफ कफ के लिए इसको यूज़ किया जाता है, कफ सिरप है। नेक्स्ट इसके साइड इफेक्ट के बारे में डिस्कस करेंगे। डायरिया हो सकते,
वोमिटिंग वगैरह आ सकती है, डिजीनेस भी हो सकती है एंड हेडेक वगैरह आ सकती है। अपर एब्डोमिनल पेन, एब्डोमिनल पार्ट के अपर पोजीशन में पेन वगैरह हो सकती है। डू नॉट यूज दिस सिरप विदाउट कंसल्टिंग द डॉक्टर्स, ये सिरप भी यूज़ करने के लिए डॉक्टर को परामर्श लेना चाहिए। नेक्स्ट डिस्कस करेंगे साल्बुटामॉल सिरप के बारे में। इसका नेम क्या है, कंटेंट क्या है, यूजेस क्या है, कहाँ कहाँ यूज़ होता है एंड इसका साइड इफेक्ट क्या है। नेम, साल्बुटामॉल सिरप का नेम है नेस्पार्ट, इसका ब्रांड नेम है नेस्पार्ट। कंटेंट, साल्बुटामॉल सिरप IP 2 mg पर 5 ml। ये एक इंडियन फार्माकोपिया में इसको कंटेंट किया जाता है 2 mg पर 5 ml। यूजेस, साल्बुटामॉल इज यूज्ड इन द ट्रीटमेंट ऑफ क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पाल्मोनरी डिजीज, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पाल्मोनरी डिजीज में इसको यूज़ किया जाता है, जो कि लंग्स डिजीज में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। साइड इफ़ेक्ट, हेडेक वगैरह आ सकते, पैल्पिटेशन भी हो सकते, डिजीनेस हो सकती एंड नर्वस फील हो सकते, ज़्यादा नर्वसनेस, वीकनेस, कमजोरी फील भी हो सकती है। डू नॉट यूज दिस सिरप विदाउट कंसल्टिंग द डॉक्टर्स, ये सिरप यूज़ करने के लिए डॉक्टर को परामर्श लेना चाहिए, अपना यूज़ मत। सो फ्रेंड, आज का वीडियो ये आप लेंगे, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।